दोस्तों ये आदमी इस लिक्विड के अंदर अपने पैरों से गड्ढा कर देता है और इसके बाद ये आदमी इस गड्ढे के अंदर ब्लू कलर को डाल देता है और तभी थोड़ी देर बाद ये कलर बिल्कुल ही सूख जाते हैं और इसके बाद ये आदमी इस चीज को बर्तन से बाहर निकाल देता है और इसके बाद ये आदमी जैसे ही इस चीज को बीच से काटता है तो इस जमे हुए चीज के अंदर से एक कमाल की चीजें निकलती है जिसे देखने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों, आप इंडिया और पाकिस्तान में से किसे ज्यादा पसंद करते हो? अगर आप भी इंडिया को ज्यादा पसंद करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। और अब दोस्तों इस जमे हुए चीज के अंदर से एक इंसान का पैर निकलता है जो काफी हार्ड होता है, जैसा कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं।